सुंदरगढ़ 235 बोतल कफ सिरप जबत 4 गिरफ। सुंदरगढ़ टाउन थाना पुलिस 235 बोतल कफ सिरप जबत करने सह 4 जन को गिरफ करिछि। एक बोलेरो रे एक कफ सिरप चालाण होउथबा बेले पुलिस गाड़ी को अटकाई 4टी मोबाइल सह 46,000 टंका एवं बोलेरो जबत करिछि पुलिस। इंटेलिजेंस इनपुट मिली कि बोलेरो गाड़ी रे कंट्राबांड कफ सिरप इलीगली धरिक जाऊँगी लोकाल यूथ मान को बिक्री करने ये खबर पाइला मोर जो एसटीओ ऑफिस अच्छी से बोलेरो को आमर पेट्रोलिंग टीम आम थाना ऑफिसर इंटरसेप्ट करते जांच समय से 235 बोतल 100 ml लेखा आमर कफ सिरप मिलता जो कोडेन फॉस्फेट से इंग्रेडिएंट रही